देखो अभी एवेंजर है, एवेंजर में साउंड आ रहा है। साउंड भी किसका आ रहा है? जो टैपिड होता है, टैपिड में साउंड आ रहा है। आज उसका जो टैपिड होता है सेटिंग कैसे किया जाए और उसका साउंड है बंद कैसे किया जाए, उसका आज मैं आपको तरीका बताऊंगा इसमें। और आपका इसमें जो गाड़ी का स्टार्ट नहीं होता है, कभी ऑफ हो जाता है, कभी बंद हो जाता है, उसका भी बताऊंगा। और जो वायरिंग का है उसका भी बताऊंगा। वायरिंग का कहाँ किधर किधर प्रॉब्लम होता है, स्टार्टर का है, जैसे इंडिकेटर का है, सेल्फ स्टार्ट नहीं होता, उसका प्रॉब्लम आज इसके ऊपर। दोस्तों ये देखो एवेंजर है। एवेंजर अभी क्या किया हूँ मैं, पूरा ओपन करके रखा हूँ मैं। ये हमारे पास से पहले बार सर्विस करने के लिए आया हुआ था गाड़ी। और इसमें जो होता है साउंड आ रहा है, किसका साउंड आ रहा है? टैपिड का। पहले तो मैं आपको इसको गाड़ी को आपको स्टार्ट करके दिखा दे रहा हूँ। और उससे पहले मैं आपको इसमें जैसे गाड़ी कभी चालू नहीं होता है, ऑफ हो जाता है, तो उसका प्रॉब्लम पहले तो उसका बता दे रहा हूँ मैं, बाद में फिर आपको टैपिड का बताता हूँ। अभी इसमें ये जो गाड़ी है एवेंजर है, लेटेस्ट मॉडल है। तो इसमें देखो लाइट, अब जब चाबी चालू करेंगे तो इसमें लाइट चालू होता है। और अभी देखो जो बटन है ऑन ऑफ, ये ऑफ कर दिए, यहाँ देखो मीटर का लाइट चले गया और आपका हॉर्न बजेगा। ये देखिए, अगर इसको आप सेल करने जाओगे देखिए तो ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होगा, इसको बाद में चालू करना पड़ता है। ये देखिए चालू किए तो मीटर चालू हो जाता है, तभी गाड़ी स्टार्ट होता है। अगर कभी बटन भी ख़राब हो जाएगा आपकी गाड़ी का, तभी भी ये देखिए जो रेड कलर का बटन है, अगर समझ लो ये ऑन ऑफ कर रहे हो, अगर बटन ख़राब हुआ तभी भी आपका ये जो मीटर का लाइट है आपको बताएगा नहीं और आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। और इसको क्या करना चाहिए, अगर आपको यहाँ नहीं बता रहा है, जैसे ऑन ऑफ बटन बराबर नहीं चल रहा, बराबर काम नहीं कर रहा, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको वो भी बता दे रहा हूँ इसमें। ये देखिए वाइट कलर का सॉकेट है, देखिए वाइट कलर जो सॉकेट है इसको निकाल देना चाहिए। निकालने के बाद ये देखिए स्विच का वायर है, यहाँ आप चाहिए तो वायर इधर छील के भी आप डायरेक्ट कर सकते हो, नहीं तो ये सॉकेट निकालना चाहिए। सॉकेट निकलता है, ये सॉकेट निकाल के यहाँ इसको ओपन करके आपको ओपन करके बता भी दे रहा हूँ मैं। अभी देखिए मैंने इसको ओपन कर दिया हूँ। अभी इसमें आपको डायरेक्ट नहीं करना है, आपको इसमें डायरेक्ट करना है। यहाँ से दो वायर लगा देंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा हमारा बटन ख़राब है या कहीं से वायरिंग ख़राब है। सबसे पहले ये चेक कर लेना चाहिए। अब इसको मैं, ये जो सॉकेट निकालना रहता है इसमें देखो एक पिन रहता है, इसको अगर पुश करोगे खींचोगे तो बाहर आ जाता है। ये आपको बता दिया मैंने इसका तरीका, जो गाड़ी आपका स्टार्ट नहीं होता है उसका तरीका बता दिया हूँ मैं। अब ये देखिए फिटिंग कर दिया हूँ मैं। और इसमें भी देखो फ्यूज है, अगर आपकी गाड़ी का फ्यूज चले जाएगा तभी भी आपका सेल्फ और ऑन काम नहीं करेगा। इसका एक तरीका हो गया। जो आपका इंडिकेटर, अरे इंडिकेटर नहीं चालू हो रहा है, देखो ये रिले है, रिले का जो कनेक्शन है निकाल देना चाहिए। निकालने के बाद यहाँ दो वायर डायरेक्ट कर देना चाहिए। अभी ये देखिए, ये अभी इसको इसे पुश करके बाहर निकाल देना चाहिए। यहाँ दो वायर लगा के आपका देखना चाहिए इंडिकेटर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर आपका इंडिकेटर काम कर रहा है तो समझ लेना ये प्लेसर ख़राब है। अगर नहीं कर रहा है तो समझ लेना कहीं से आपका वायरिंग ब्रेक है। ये चेक करने का इंडिकेटर का तरीका है। अब आपको इसका जो साउंड होता है, साउंड का बताने जा रहा हूँ मैं। अभी ये तो मैंने पूरा ओपन किया हूँ, अब इसको साउंड आपको सुनाने जा रहा हूँ। ये जो टिक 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 इसमें आवाज़ आ रहा है, ये साउंड आ रहा है। ये साउंड आता है तो इसमें जो टिक टिक जो साउंड आ रहा है आपको उस तरफ बताऊंगा, बराबर बंद दिखेगा आपको। ये देखो टिक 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 साउंड आ रहा है। तो साउंड को सेटिंग करने के लिए पहली बात तो मैं अभी गाड़ी ऑफ कर दे रहा हूँ मैं। अभी गाड़ी ऑफ कर दिया। ऑफ करने के बाद ये देखो
इधर बोल्ट ए नट लगा हुआ है 24 नंबर का, और एक इधर लगा हुआ है। अभी इसको मैंने ओपन करके रखा हूँ। अभी जो इसके ऊपर का दोनों जो नट था, देखिए टाइप फिट का, ओपन कर दिया हूँ मैं। अब ओपन करने के बाद अब इसमें तो किक नहीं है, इसको आप चेक कैसे करोगे? देखिए जो एक टाइप फिट होता है, आप इसको चेक कैसे करोगे? अब उसको चेक करने का भी तरीका बता दे रहा हूँ। स्पार्क प्लग पहले खोल लेना चाहिए। स्पार्क प्लग खोलने के बाद फिर आप गाड़ी जो है गियर में डाल के थोड़ा उसको घुमाना चाहिए। अब ये देखिए, अब स्पार्क प्लग मैंने क्या किया, एक ओपन कर दिया हूँ। अब इसमें मैं क्या करूँगा, सेटिंग करने का तरीका दिखा दे रहा हूँ मैं आपको। इधर देखो एच लिखा हुआ रहता है इसमें, तो आपको घुमाना पड़ेगा। गियर में जब डालेंगे, दूसरा गियर में डाल के इसको बिल्कुल घुमाना चाहिए। स्लो घुमाएंगे तो आपको दिखेगा। ये देखिए, इधर के लिखा हुआ है, इधर टी लिखा है। ये देखिए के और के बाजू में टी जो लिखा हुआ है, मतलब टॉप पे गाड़ी है। अभी आपको जो टाइप फिट होता है, जो चिड़िया जिसको बोला जाता है, अभी देखो इसमें है, देखो इसमें देखो साउंड आ रहा है। इसको क्या कर, अभी देखिए इसमें आवाज आ रही है, देखो ये देखिए, ये हल्का हल्का साउंड आ रहा है। तो इसको अभी मैंने इसको ढीला कर दिया हूँ। अब ढीला करने के बाद इसको जो ऊपर का हल्का से इसको टाइट करना चाहिए। आपके पास पाना है तो पाना से टाइट करो, नहीं तो पकड़ से, हल्का से थोड़ा पकड़ से टाइट कर देंगे। ये देखिए, ये ऊपर नीचे जो हो रहा है, ये हाफ डाउन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। हाफ डाउन ज़्यादा होगा तो आपकी गाड़ी में इसमें साउंड आएगा। कोई भी अगर बाइक है, कोई भी स्कूटर है, तो उसमें साउंड आता है, चेक कर लेना चाहिए। इसको तो मैं हाथ से अभी इसको कर दे रहा हूँ मैं, क्योंकि पूरा ढीला है, टाइट नहीं है, बराबर है। वो अभी हिल नहीं रहा है, अभी आवाज़ भी नहीं आ रहा है। अभी इसको मैं जो पाना है, 9 के रिंग पाने से टाइट कर दे रहा हूँ। इसको अगर ज़्यादा आप टाइट कर दिए तो आपकी गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होगा। इसको बराबर परफेक्ट रहना चाहिए। इसको बराबर हिला के देख लेना चाहिए कि टाइट है कि नहीं है। ये देखिए, ये दूसरा भी मैंने ओपन किया हूँ, ये बराबर है। ये जो इधर का ये ढीला था, इसलिए साउंड इसमें आ रहा था। अब इसमें मैं खाली टेम्पर वाइज जो दोनों बोल्ट नट खोला था मैंने, अब इसको मैं वापस रिटर्न से टेम्पर वाइज लगा दे रहा हूँ मैं। अभी इसको क्या किया, मैंने टेम्पर वाइज लगा दिया हूँ। अभी जो स्पार्क प्लग है, मैं फिटिंग कर दे रहा हूँ। अभी स्पार्क प्लग लगा दे रहा हूँ, टाइट कर दिए, इसको टाइट कर दे रहा हूँ। अभी तो मैं खाली इसका जो है टेम्पर वाइज लगाया हूँ मैं, क्योंकि अभी खोला हूँ तो इसमें थोड़ा से ट्यूब लगा के टाइट करना चाहिए। अगर आप इसको ट्यूब लगा के टाइट नहीं करेंगे तो बाद में क्या होता है, इधर साइड में से लीकेज हो जाता है। अभी मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ गाड़ी को। ये देखिए, अभी ये देखिए पूरा साउंड इसका चले गया हुआ है, क्योंकि
इसमें दोनों तरफ आता है, चेक कर लेना चाहिए कि इस तरफ वाला लूज है कि इस तरफ वाला लूज है। कभी क्या होता है दोनों लूज होता है, कभी एक ही लूज हो जाता है। अब ये गाड़ी में खाली इस तरफ लूज हुआ है। अभी इसका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए।